हेलो दोस्तों तो आज हम अन्बॉक्स करने वाले हैं अमीजॉन का हार्ट कैमरा की इस स्मॉल तो देखते हैं क्या-क्या है इस कीज में इसकी पैकिंग काफी शांदार तरीके से की गई है देखिए इस प्रकार से प्लास्टिक के रैप में बन रही है और थोड़ा सा हैवी लग रहा है मतलब मुझे इस प्रकार इसकी पैकिंग है मैं आपको बता दूं कि इसकी क्वालिटी इंग्दम सॉलिड है बहुत इसके साथ यह सिलिका जल दिया इसको आप इस केस में रखेगा ताकि कैमरे पर मुल्ड वगरा ना पड़े तो देखिए आप लोगोने एक एफेक्ट देखाऊगा फोटोस में यह एफेक्ट हुता है यह जैसे की कोई बड़ी ही तगड़ी चीज आने वाली है तो कुछ ऐसा ही एफेक्ट दिया है उन्होंने इसके समय यह देखिए जारा इसका टेक्च्च्च्चर एकदम सॉलिड क्यार क्वालिटी गजब है गजब मतलब दर्द हो गया हाथ में तब अच्छा मतलब काफी कैमरा तो इसके अंदर सुरक्षित रहेगा अब इस जगे कुछ एयर वाल्ट टाइप है इसका मतलब मेरे को नहीं मालूम इसका मतलब किस काम में आएगा यह मुझे नहीं मालूम लेकिन अब केस की खोलने के लिए यह जो लेच है इसको अपन को करना पड़ेगा कुछ यह खुलने के लिए आप जोर से दम लगाई है यह खुल गया और यहां से इस प्रकार खुल गया यह है तो ओके काफी अच्छा फोम मतलब फोम भी काफी अच्छा है मतलब इतना इतना जाता सॉफ्ट नहीं है और यह अच्छी बात है कैमरे के लिए प्रकार और यह फोम बड़ा ही कि शांदार क्वालिटी है क्या बोलते हैं इसको एक शेप्ट फोम पता नहीं क्या ऐसा कुछ और इसको हमको कट करना पड़ेगा इसको हम कट कर सकते हैं यह देखिए यह देखिए यह आपको दिख रहे हैं ना अल्रेडी थोड़ा बहुत कट किया जा चुका है इस पर ताकि दिक्कत नहीं आए फिर बाद हैं यहां से पर और इसके अंदर एक फोम ऐसा है और दूसरा फोम यह उसी प्रकार का है और तीसरा भी देखते हैं तीसरा वाला थोड़ा सा पतला है तो पहले दो और यह तीसरा और यह ग्रिप एकदम पावरफुल है मतलब रबराइज ग्रिप है तो बहुत शांदार केस है मुझे पड़ा अब मैं इस केस में फिट करूंगा मेरे टैमरान का लैंस 28-75 या दो मैं सोनी का A7-3 लूंगा या फिर सोनी A7C अभी मैं कन्फ्यूज्ड हूं कि कौन सा कैमरा खरीदना चाहिए अब मैं इसमें फिट करके देखता हूं लैंस अफिट करें लैंस प्रुबस्ट पुट अन्हें भीज़ना कर दो बाता है झाल कर दो ते नहींड़ने ही एची दयाओ चाले ही टे दयाओने लेखर पेखर। छिटब में सकता है तो पुर्ण जयाओने ही जाओने हैं हुआओओगर! को Сबसे खोले हैं, है जब पुर्णाओना च sed था है का उता है, यह सा उले हैं कि भी दोद्दी में पुर्णाओना झाल झाल